भी सुनने पर दिलों को छू जाते हैं। मन्ना डे ने यूं तो कई कलाकारों के लिए आवाज दी है, लेकिन राजेश खन्ना के लिए उनके गाए गाने कुछ खास रहे हैं। उनके लिए गाया एक गाना तो आज भी अमर है और जिंदगी को परिभाषित कर देता है। मन्ना डे के जिस गाने की यहाँ हम बात कर रहे हैं वो फिल्म आनंद से है। राजेश खन्ना और अमिताभ बच्चन की मुख्य भूमिका वाली ये फिल्म 12 मार्च 1971 को रिलीज हुई थी। फिल्म को ऋषिकेश मुखर्जी ने निर्देशित किया था और ये ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। खास बात यह है कि ये गाना पहले फिल्म में शामिल नहीं था, लेकिन बाद में इसे राजेश खन्ना के ऊपर फिल्माया गया था। 1942 में मन्ना डे ने आर्टिस्ट म्यूजिक डायरेक्टर के तौर पर अपने करियर की शुरुआत की थी और फिर इसके बाद उन्होंने संगीत की दुनिया में अलग से नाम कमाया। फिल्म आनंद का संगीत सलील चौधरी ने